Problema no es cuando entra, sino cuando sale. पुष्पराज मैं झुकेगा नहीं साला। जूस पिला दो मौसम्बी का। एक झाट भर का आदमी ऐसा कर कैसे सकता है? भाई आज ऑमलेट नहीं बनाऊंगा, आज तेल का ऑमलेट बनाऊंगा। पकड़ मारो जो पकड़ भोसड़ी पकड़ ले पहन के लौड़े रुक तेरी बहन ले माता। क्या रे भिख मंगिया, क्या देख रहा है? हाँ हलवा ही क्या?